पैदा होने से आज तक हजार लाखों बार छिंका होगा, लेकिन तुम्हें पता नहीं ये आती कहाँ से और क्यों। भाई एक बार आती है तो पूरा दिमाग हिला देती है। तो देखो हमें छिंक क्यों आते हैं? जब डस्ट पार्टिकल, अजीब सा स्मेल वगैरह नाक के अंदर घुस जाता है तब वो शांत नहीं बैठता, वहाँ पे ब्रेक डांस करता है, यानी वहाँ पे इरिटेशन वगैरह करता है। तब हमारे दिमाग के पास सिग्नल जाता है, भाई ये पार्टिकल हमारे शरीर के लिए घातक है, तो इसको हो सके तो जल्दी से जल्दी बाहर निकालो। फिर हमें छींक आती है ताकि वो पार्टिकल बाहर निकल जाए। ये तो ठीक है, लेकिन कई बार छींक आती है तो रुकने का नाम ही नहीं लेती। तो देखो जब तक दिमाग को नहीं लगता हमारे अंदर के पार्टिकल बाहर निकल गए, तब तक वो छींक आती ही रहती है। तो आज के बाद अपने दिमाग के ऊपर प्राउड फील करो जो इतना केयर करता है। बाकी आपको पता है, अभी तक नहीं किया तो जल्दी से कर दो।